नमस्कार दर्शकों आप सभी का धर्म रक्षा चैनल पर स्वागत है मनोकामना पूरी करने के लिए राम नाम लेखन कैसे करें राम लेखन नाम कैसे लिखें मनोकामना पूर्ण करने के लिए क्या करें इसके लिए हमारे धर्म शास्त्रों में बहुत सारे मंत्र और जप विधियां बताई गई हैं पर इन सब में सबसे सरल राम नाम लेखन बताया गया है दर्शकों वीडियो शुरू करने से पहले सच्चे दिल से कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। आइए जानते हैं कैसे राम नाम जाप और राम नाम को लिखें। राम नाम लेखन का महत्व और विधि विधान श्री राम के नाम में एक महान शक्ति है राम नाम की महिमा और शक्ति को जानने वाला आपको कोई नहीं मिलेगा यह मन को शांत और स्थिर करने वाला राम नाम का एक बहुत बढ़िया उपाय है मन को शांति मिलेगी लग्न पूरी हो तो राम को भी पा सकोगे राम नाम का लेखन का कार्य एक महान यज्ञ समान है इस युग से आप राम नाम के लेखन को एक एक आहुति समझकर देखें राम नाम से राम को सदा हृदय में विराजमान भावना से लिखना चाहिए राम नाम के लेखन से राम राम सुंदर सुंदर लिखे एक सफेद कागज पर लाल सहिया लाल पैन से लिखिए कागज पर लाइन नहीं होनी चाहिए वह एकदम पलेन होना चाहिए लाल रंग के पेन से लिखे क्योंकि लाल रंग प्रेम का प्रतीक है और प्रभु नारायण का लाल रंग से गहरा नाता है राम नाम जाप की अनेक विधियां हैं उनमें से सबसे ज्यादा विधि राम नाम लेखन की सर्वोत्तम विधि है राम नाम लेखन में जाप की अपेक्षा गुना अधिक पुण्य फल मिलता है ऐसा हमारे शास्त्र और वेदों में कहा गया है राम लेखन स्वयं जाप है राम नाम लेखन मौन के साथ लिखना सर्वश्रेष्ठ माना गया है प्रतिदिन एक पृष्ठ कम से कम या इससे अधिक लेख लिखें। राम नाम का लेखन कभी भी कहीं पर भी जितना भी लिख सकते हो इसके लिखने की कोई नियम यह समय नहीं है लेकिन शुद्धता का ध्यान जरूर रखना है राम लेखन लिखते समय इस बात का जरूर ध्यान रखें कि यह नियम 90 दिन तक टूटने ना पाए तभी आपकी मनोकामना पूरी हो सकती है जब भी लिखना शुरू करें एक भी दिन बीच में ना छूटे पूरे लगातार 90 दिन तक लिखने से ही इंसान की हर मनोकामना पूरी होती है जिस मनोकामना आप लिखते समय मन में धारण किया हुआ है वह हर हाल में पूरी होती है इसमें किसी भी प्रकार का शक नहीं है यह मेरा खुद का निजी अनुभव है अगर आप गलती से लिखना भूल जाते हो तो उसे आप सोने से पहले किसी भी टाइम जब आपको याद आ जाए तब भी आप इसको लिखना शुरू कर सकते हो चौरासी लाख योनिया भोगने के बाद राम नाम जाप लिखने वालों को इस संसार चक्र से जीवन मरण से मुक्ति मिल जाती है पापों का नाश हो जाता है क्योंकि मनुष्य जन्म चौरासी लाख योनियों भोगकर प्राप्त होता है राम नाम लेखन निष्काम या सकाम दोनों तरह से किया जा सकता है राम नाम का लेखन प्रत्येक दिन जरूर करें एवं दूसरों को भी लिखने के लिए प्रेरणा अवश्य प्रदान करें ऐसा मनुष्य श्री भगवान को बहुत प्यारा होता है राम नाम लिखने का कार्य यदि नियम पूर्वक शुद्ध हृदय से आप शुरू करेंगे तो शुरू करने से कुछ ही दिनों में आप इसके आश्चर्यजनक परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे आपके मन को शांति मिलेगी आत्मबल बढ़ेगा आपके कष्ट कटने शुरू हो जाएंगे इसका पूर्ण लाभ लेने के लिए 90 दिन तक लगातार हर रोज लिखें। ऐसा करने से आपकी मनोकामना जल्दी पूरी होती है श्री गणेश जी नारद जी के सुझाव के अनुसार पृथ्वी पर राम का नाम लिखकर उस राम के नाम की सिर्फ तीन बार परिक्रमा करके विजय प्राप्त कर ली और सारे संसार और देवताओं को सबसे पहले पूजा स्थान प्राप्त कर लिया था इस राम नाम में एक अद्भुत और बहुत बड़ी शक्ति है अपने सभी प्रकार के कष्टों को दूर करने के लिए धन सुख शांति और नित्य वृद्धि के लिए राम नाम लिखना शुरू करके देखो आपके कष्ट अवश्य कट जाएंगे यह मेरा अनुभव किया हुआ प्रयोग है मैंने अपनी मनोकामना के लिए एक जुलाई से शुरू किया था और 17 जुलाई तक मेरी मनोकामना पूरी हो गई थी राम लेखन की विधि बस ध्यान रहे राम नाम लिखते समय काफी बिना लाइन के हो और पेज एक ही तरफ लिखना है दूसरी तरफ नहीं लिखना होता और लाल रंग से लिखना है राम नाम एक महान पारस मणि है राम नाम एक अद्भुत शक्ति है राम को मंत्र जपने से थोड़े ही समय में सुख आनंद सर्व सिद्धि और प्रभु नारायण राम के दर्शन भी हो सकते हैं राम के नाम से सारी इच्छाएं कामनाएं पूरी हो सकती हैं। प्रभु नारायण के किसी भी एक नाम भजो तपो यह सभी महान शक्तियां हैं भगवान बुद्ध ने भगवान की भक्ति और ध्यान लगाकर ही भगवान से दिव्य शक्ति और मुक्ति प्राप्त की और इस संसार में अमर हो गए भगवान ईसा ने भी प्रार्थना के द्वारा दिव्य शक्ति मुक्ति प्राप्त की और वह भी अमर हो गए महात्मा गांधी जी राम नाम के बहुत बड़े भक्त थे इसी नाम से उन्होंने सारे कार्य सिद्धि प्राप्त की और वह अमर हो गए भगवान की प्रार्थना ध्यान जब भगवान को प्राप्त करने से अनेक रास्ते हैं जो भी रास्ता आपको अच्छा लगे उसी रास्ते पर जा सकते हूँ जिस पर भगवत कृपा होती है उन्हीं को कथा सुनने का और संत पुरुषों का सानिध्य प्राप्त होने का सौभाग्य प्राप्त होता है। भगवान की कथा सुनने से प्रेम का भाव होता है और यह ज्ञान होता है कण कण में भगवान व्याप्त हैं और मानव में एक ये भावना का उदय होता है जो व्यक्ति सबके हित के लिए सोचते हैं और उसके कार्य मानव मात्र की भलाई के लिए होते हैं उसे कभी दुख नहीं होता जिसके हाथ में पारस मणि आ गई हो वह कभी निर्धन नहीं हो सकता भगवान का नाम पारस मणि के समान है कबीर जी कहते हैं राम नाम एक ऐसी चीज है जिसे पाने के बाद और कुछ पाना बाकी नहीं रह सकता जिसे जानने के बाद कुछ और जानना बाकी नहीं रहता है जहाँ पहुँचना के बाद माँ के गर्भ में नहीं आना पड़ता यह ऐसा दिव्य भगवान का नाम है राम का नाम दीन दुखियों का दुख मिटा सकता है रोगियों को रोग मिटा सकता है पापियों का पाप हर सकता है भक्तों से भक्त बना सकता है मुर्दे में प्राण का संचार कर सकता है अर्थात भगवान असंभव को भी संभव बना सकते हैं संसार में जो वस्तु अपने को सबसे प्रिय हो उस वस्तु पर सर्वाधिक स्नेह हो वह प्रभु को समर्पित कर दे ऐसा करने वाले के लिए है अनंत फल देने वाली हो जाती है इस कलयुग में सिर्फ मनुष्य श्री राम के नाम जाप समरण से मुक्ति प्राप्त कर सकता है अन्य कोई साधन उपलब्ध करने की जरूरत नहीं है भगवान श्री राम कहते जो मनुष्य अपना मस्तक मेरे चरणों में रखकर और अपने दोनों हाथों से दाएं से दाहिने और बाएं से बाएं चरण पकड़कर कहे हैं भगवान इस संसार सागर में डूब रहा हूँ मृत्यु रूप ग्रह मेरा पीछा कर रहे हैं। मैं बहुत ही भयभीत हूँ हे प्रभु आपकी शरण में पड़ा हूं आप मेरी रक्षा करो ऐसे कहने वाले जीव आत्मा को मैं हमेशा के लिए आप अभय कर देता हूँ राम नाम लिखते लिखते आदमी राम को ही लिख लेता है जान लेता है पहचान लेता है राम नाम लिखने से कर्म भी होता है और न कर्म शुद्धि भी होती है और इसमें मन भी लगता है और मन की शुद्धि भी होती है राम नाम लेखन में यह विशेषता है कि अपनी पूरी चेतना लिखते समय उसमें में रहती है क्रिया भी वही विचार भी वही भावना भी हुई और इस प्रकार क्रिया शक्ति विचार शक्ति एवं ये तीनों शक्तियां सर्वात्मन इसमें लगती है जब के समय ध्यान इधर उधर हो सकता है पर लेखन के समय पूरा ध्यान उन्हीं में लग जाता है यह पूर्ण मनोयोग से इसमें लग सकते हैं राम नाम के सभी विधानों का बड़ा महत्व है लेकिन विधान विशेष इसलिए होता है जब लिखेंगे तो स्वाभाविक ही आंख मन और हाथ में तीनों एकाकार करने होंगे अतमन इंद्रिय दोनों का सहयोग होता है मानसिक एकाग्रता और शांति के लिए लिखित मंत्र जब बहुत प्रभावशाली होता है किसी साफ हवादार एकांत जगह पर बैठकर धैर्य और गंभीरता पूर्वक अवश्य लिखें तो तभी बहुत लाभ होगा मानसिक एवं शारीरिक रूप से शांति मिलती है यह एक अनुभव किया हुआ प्रयोग है धरती पर जितने भी महान संत हुए हैं, उन सब ने राम नाम को जब तप और लिखा है ऐसा हमारे शास्त्रों में धार्मिक शास्त्रों में वर्णन है अगर आपकी भी कोई मनोकामना अधूरी हो तो राम लेखन लिखना शुरू करें। राम लेखन को तन मन धन से समर्पित होकर लिखें। लिखते समय किसी भी प्रकार की शंका मन में न लाए तभी यह राम नाम आपका बेड़ा पार लगा सकता है तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आपके एक लाइक से ही हमें प्रेरणा मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं धन्यवाद